तो गाइस जब मैं जा रहा था गाना बजाने तो देखा कि यार मेरे होम थिएटर का कंडीशन काफ़ी ख़राब है और यहाँ पर देख सकते हो कुछ इसका स्पीकर भी जल गया है और यहाँ पर जो है बोर्ड को जो है पूरी तरीके से चूहड़ी इसका धज्जियाँ उड़ा दी हुई है। तो चलो इसे रिपेयरिंग करते हैं। तो सबसे पहले मैंने ट्रांसफार्मर को चेक किया कि इसमें कोई प्रॉब्लम है या नहीं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर सीरीज बोर्ड का यूज़ किया है, क्योंकि पिछले वीडियो में मैंने बना दिया था और आप लोग नहीं देखे हो तो जाकर देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पर 3 वायर होता है, इसमें आप लोगों को पता ही है, 12-0-12, ठीक है। तो यहाँ पर जो ये काम नहीं कर रहा था तो इसको निकाल कर मैंने फेंक दिया, क्योंकि इसका कोई काम नहीं है। सॉरी, फेंका नहीं, पहले मैंने इसको खोल कर देखा, क्योंकि इसका अंदर रिपेयरिंग करने वाला होगा तो कर देंगे, लेकिन ये रिपेयरिंग के लायक ही नहीं है, ये नालायक है, ठीक है। इसको जो है साइड में मैंने फेंक देते हैं लोग, मार्केट से जाएंगे लोग और नया खरीद कर भी लाएंगे लोग, इसमें लगाएंगे भी और बजाएंगे भी, आप लोगों को सुनाएंगे भी। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने 12-0-12 के लिए जहाँ पर वायर जोड़ा जाता है, यहाँ पर साइड साइड में 12-12 मैंने जोड़ दिया है और बीच में जो एक ग्राउंड जो होता है वो जोड़ दिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पर देखा तो सारे वायर को जो है मुझे गुस्सा आया और मैंने उसको सारे वायर को जो है नोच कर नाच कर फेंक दिया और फिर से मैंने अपने तरफ से इसमें वायर जोड़ना पड़ा। तो सबसे पहले मैंने 5 वोल्ट मॉड्यूल में जो है वायर जोड़ दिया, यहाँ पर देख सकते हो। तो यहाँ पर साइड साइड में एलईडी भी कुछ लगे हुए थे, तो यहाँ पर पॉजिटिव के साइड में पॉजिटिव और नेगेटिव के साइड में नेगेटिव मैंने सोल्डिंग कर दिया। उसके बाद यहाँ पर मैंने 5 वोल्ट चार्जर की मदद से सप्लाई देकर देखा तो ये अच्छा खासा वर्क कर रहा था, मुझे इस बात से बहुत खुशी हुई। उसके बाद यहाँ पर जो है मैंने सबसे निचले वाले हिस्से में सोल्डिंग किया है, क्योंकि इसमें 6 कनेक्शन होते हैं। फिर उसके ऊपर वाले में मैंने एक सोल्डिंग किया जो कि रेड कलर का वायर है, भाई जल्दी से सोल्डिंग हो जाए। उसके बाद से मैंने यहाँ पर एक ग्राउंड में सोल्डिंग किया, जो कि यहाँ पर देख सकते हो सोल्डिंग हो गया। यहाँ पर हमारा 3 वायर को निकाल दिया है, यहाँ पर देख सकते हो, क्योंकि इसमें 3 ही वायर निकल पाता है, 3 वायर अंदर जाता है और मतलब 3 वायर इनपुट जाता है और 3 वायर आउटपुट आता है। तो मैं मार्केट से गया और यहाँ पर लेकर आया एक ट्रांसफार्मर जो कि 2 एम्पियर का है और यहाँ पर इसका 12-0-12 है, क्योंकि 12-0 लगता है होम थिएटर में, इसके नीचे नहीं लगता है। तो सबसे पहले मैंने इसको एसी वाले पॉइंट में जो है सोल्डिंग कर दे रहा हूँ वायर को, जो कि रेड कलर का हमेशा होता है, यहाँ पर देख सकते हो। और इसको मैंने कस दिया और यहाँ पर एसी में जोड़ दिया। उसके बाद से यहाँ पर देख सकते हो, सबसे पहले मैंने एक ग्राउंड में सोल्डिंग कर दिया, उसके बाद साइड वाले में सोल्डिंग कर दिया और उसके साइड वाले में सोल्डिंग कर दिया। मतलब साइड साइड में सोल्डिंग करना है, बीच वाले ग्राउंड छोड़ देना है, मतलब ग्राउंड में भी करना है, ऐसा बात नहीं है। उसके बाद मैंने बेस के लिए 3 वायर जो है सोल्डिंग कर दे रहा हूँ। तो यहाँ पर मैंने बेस के लिए भी वायर सोल्डिंग कर दिया है। उसमें काफ़ी सारे वायर पहले दिए हुए थे, मैंने सारे को तोड़ ताड़ कर और 6-7 तो 8 वायर में मैंने इसका कनेक्शन कर दिया, क्योंकि 5 वोल्ट सप्लाई के लिए और 3-3 इसका वायर को। यहाँ पर मैंने सोल्डिंग कर दिया सारे वायर को। उसके बाद मैंने 12-0-12 को जो है इसमें लगा दिया है। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि यहाँ पर जो है ट्रांसफार्मर को वायर में जो है बीच में जो है 0 है एंड साइड में 12-12 है, ठीक है। तो मैंने जो कनेक्शन किया था वो जो पीला वाला वायर दिखलाई दे रहा था वो 12-12 है और बीच में जो ब्लू डाला था वो 0 है। तो यहाँ पर रेड वाले के साथ में ब्लू वाला कनेक्शन कर दिया है और लेफ्ट राइट जो है जो भी है वो सेम रहता है, उसमें कोई माई बाप नहीं होता उसका। उसके बाद स्पीकर के टेस्टिंग के लिए सबसे पहले यहाँ पर जो है एक ग्राउंड में मैंने जोड़ दिया है वायर को। यहाँ पर देख सकते हो, ग्राउंड कहीं से भी उठा कर डाल सकते हो, उसके लिए कोई माई बाप नहीं होता उसका। और थोड़ा गरीब शरीफ आदमी को दया करो, प्लीज़ भाई एक लाइक कर दो, चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो यार। तो यहाँ पर स्पीकर का कनेक्शन मैंने कर दिया। उसके बाद मैं गया मार्केट और वहीं से एक वूफर 5 इंची का उठा कर लगा कर आया हूँ, क्योंकि इसका कॉइल नहीं मिलता है, नहीं तो मैं आपको कॉइल भी डाल कर दिखला देता भाई। स्पीकर का कॉइल मिलता है तो वो फटला सुनने में मतलब अच्छा नहीं करता है आवाज़। तो यहाँ पर जो है मैंने स्पीकर को वायर का कनेक्शन कर दिया है। आप लोग अगर कोई सा भी होम थिएटर खोलो तो सबसे पहले उसका कनेक्शन देखो कि कहाँ कहाँ कौन सा वायर है। तो सबसे पहले आप लोग कोशिश करो कि मैं उसी तरीके से वायरिंग करूँ, ठीक है। तो इसमें मैंने 5 वोल्ट सप्लाई डाल दिया है और यहाँ पर अच्छा खासा हमारा वर्क कर रहा है, अच्छा खासा कंडीशन है। यहाँ पर देखो तो बेस्ट ट्रेवल एकदम धांसू तरीके से काम कर रहा है। इस बात पर एक लाइक बनता है भाई लोग, और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। एंड यहाँ पर देख सकते हो बेस भी हमारा अच्छे से वर्क कर रहा है। सारा कनेक्शन मैंने आप लोगों को दिखला दिया है। यहाँ पर देख सकते हो, इसके बाद मैंने ट्विटर का कनेक्शन काट दिया है यहाँ पर केवल बेस के लिए, यहाँ पर देख सकते हो। उसके बाद से मैंने क्या किया कि सारे को जो है बॉडी में अब मैंने फिट करना स्टार्ट कर दिया हूँ और इस काम में हमारे 2-3 मतलब कि साथ दे रहे हैं। तो यहाँ पर जो है इसमें एक एलईडी लगा हुआ था, तो यहाँ पर जो है मैंने एलईडी का वायर को निकाल लिया और इस एलईडी को जो है पहले वाले एलईडी के कनेक्शन में मैंने कर दिया है, क्योंकि ये भी 5 वोल्ट से ही रन होता है। तो शायद जाहिर सी बात है सारे के सारे 5 वोल्ट से ही रन करवाएंगे लोग। और वीडियो को लाइक नहीं किए हो तो लाइक कर दो, चैनल पर सब्सक्राइब कर दो यार। और सारे वायर को जो है मैंने वायर को छोड़ाकर और फिर से कनेक्शन करना पड़ा, क्योंकि आप लोगों को दिखाने के लिए केवल मैंने वायरिंग किया था। फाइनली हमारा टावर तैयार हो गया है।
यहाँ पर देख सकते हो। उसके बाद से यहाँ पर लाइट कट गया, मतलब इसी का लाइट कट गया। और यहाँ पर कंडीशन देख सकते हो, मैं सुबह में बना रहा हूँ ये इसको। प्लीज़ एक लाइक कर दो, चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब कर दो।